हेलो फ्रेंड्स, ज्ञान स्टूडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। उम्मीद करती हूँ कि आप सभी स्वस्थ होंगे। दोस्तों, यदि आप मेरे चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो नीचे दिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं लेकर आई हूँ एक ऐसी जानकारी जो कि उन लोगों के लिए लाभदायक होगी जिन्हें वात और पित्त की समस्या है। दोस्तों, बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जिन्हें इस तरह की समस्या होती है, लेकिन आपको इसमें परेशान होने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। मैं आज आपके लिए एक बहुत ही आसान सा आयुर्वेदिक उपाय लेकर आई हूँ जो कि आपकी वात और पित्त की समस्या को पूरी तरह से ठीक करने में आपकी मदद करेगा। दोस्तों, इसके लिए आपको धनिये का उपयोग करना है और आपको उसका उपयोग किस तरह से करना है यह मैं आपको बताती हूँ। आपको धनिया और सौंफ जो होती है उसे बराबर मात्रा में लेकर उन्हें कूटकर उसका मिश्रण बना लें। इसकी 2-2 चम्मच सुबह शाम गर्म पानी से फाँकी लें। इससे आप कुछ ही समय में देखेंगे कि जो आपके वात और पित्त की समस्या है वह पूरी तरह से ठीक हो गई है। दोस्तों, यह बहुत ही आसान लेकिन बहुत ही कारगर और असरदार आयुर्वेदिक उपाय है। उम्मीद करती हूँ कि यह जानकारी आपको पसंद आई होगी। यदि यह जानकारी आपको पसंद आई है तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और बेल आइकन को भी दबाइए ताकि इसी तरह के वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास तक पहुँच सके।